दिनांक तेरा एप्रिल दोन हजार चोवीस रोजी एस एस ए उर्दू हायस्कूलमध्ये दोन हजार सहाच्या बॅचचा गेट टुगेदर आयोजित करण्यात आला होता कार्यक्रमाच्या अध्यक्षस्थानी प्राचार्य रसूल चौधरी सर होते तसेच सर्व सेवानिवृत्त शिक्षक उपस्थित होते मोहसिन पुणेकर यांनी सोशल हायस्कूलचे प्राचार्य चौधरी सरांचे स्वागत केले सैफुल्ला कमिशनर यांनी जब्बार सरांचे सत्कार केले शोएब खैरादी यांनी वासी सरांचा सत्कार केला अहतेश्याम बिद्री यांनी बिद्री सरांचा सत्कार केला नसिरुद्दीन शेख यांनी यास्मीन मॅडम यांचा सत्कार केला तौफिक बागवान यांनी कोतवाल सरांचा सत्कार केला अख्तार इनामदार यांनी शकील सरांचा सत्कार केला शबनम मॅडम यांचा सत्कार डॉक्टर परवेज चौकी यांनी केला इलियास यांनी दिलदार सरांचे सत्कार केले कार्यक्रमाचे सूत्रसंचालन ॲडव्होकेट जिशान अहमद बक्षी यांनी केले हा कार्यक्रम यशस्वी होण्यासाठी मोहसिन पुणेकर सैफ कमिशनर ॲडव्होकेट झिशान बक्षी नसिरुद्दीन शेख सईद बिराजर आणि बिद्री यांनी भाग घेतला आणि तुम्ही ज्या शाळेमध्ये शिकला ज्या शिक्षकाने तुम्हाला घडवलं घडला त्यासाठी तुम्ही माझी विद्यार्थ्यांनी काहीतरी फंड जमा करून शाळेसाठी सहकार्य करावं माझी एक इच्छा आहे मी एक ऑगस्ट दोन हजार तेवीस पासून या परिषदेचा मुख्याध्यापक म्हणून विराजमान झालेलो नाही काही विद्यार्थ्यांना माहीत नाही आज कळलं असेल तर मी तुझं जास्त वेळ घेणार नाही जास्त काही बोलणार नाही तुम्ही आलात आमचा सत्कार केलात याबद्दल पुन्हा तुमचा आभार मानतो आणि तुमच्या पुढच्या आयुष्याच्या लिल, हार्दिक दोन की शुभेज जय हिंद जय महाराष्ट्र है तो <laughs> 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 मोहतराम हजरा अब इसके बाद एक जरूरी ऐलान एक जरूरी ऐलान ये

निजाम साहब वसीबरी साहब शकीर साहेब अब्दुल रहीम साहब बिल्ला साहब मल्ली साहब पथवान साहब और सबिद प्रिंसिपल साहबा शबनम लादी हुसैन साहब और हमारे मदरसे के 2006 के यहाँ से पास वनहार ब्याज के तभी सभी तबका को असलाम आए ये जैसे मुझे इतना मिले कि 2006 ब्याज के बच्चे छोटा सा गेट टू करने जा रहे हैं हमारे मौसी पुणे का जो तो है वो हमारे खास तालिबान हो उनसे बहुत ज़्यादा हमारी उनसे है उनका तो जब कहा तो मुझे अच्छा लगा चलो दो हज़ार छः की अठारह तो साल पहले जिन्होंने यहाँ से तालीम हासिल कर कर इस कॉलेज को स्कूल को अलविदा कहा था वो बच्चे आज भी स्कूल को याद रख रहे हैं तो तो याद रख रहे हैं मैंने कहा कि बहुत ही अच्छी बात है तो उन्होंने जब इंकार की तो मैंने कहा कि फिलहाल तो छुट्टियाँ चालू है अलबत्तः चौथी साल जो है वो स्कूल में रहेंगे सैटरडे पर उनके साथ मुलाकात कीजिए और प्रोग्राम सपोर्ट कीजिए उसके मुताबिक उन्होंने किया प्रोग्राम और मुझे व्हाट्सअप किया कि प्रोग्राम तय है इसके बाद से थोड़ा तो साउथ ऑफ स्टेशन था सात बजे आया हूँ लेकिन मुझे में मेरे भी भी बहुत ज्यादा एक एंजाइटी थी ईगरनेस था आप लोगों को देखिए क्योंकि अठारह साल पहले आप यहाँ से पास हो गए हैं उसमें से बहुत सारे और तालिबात के साथ साथ बहुत ज़्यादा जो है गहरे से रिश्ते क्योंकि जब तुम तो यहाँ हमारे पास थे तो किसी की औलाद थे अब जब हम तुम मिले हैं तो अब तुम साहबी औलाद हो चुके हैं ऐसा महसूस है। कितने लोगों की शादी हुई तो सब के सब मुल्क में और सब अच्छी बात लेकिन वो लोग पढ़ाई करके सोलापुर में हैं उनकी जिंदगी बहुत अच्छी है तो माँ बाप के साथ में माँ बाप के घर में बैठे हैं लेकिन जो सोलापुर छोड़कर पूना अगर उधर गए हैं उनकी ज़िंदगी है रस्सी पर कसरत करे जैसे क्या करें क्या ना करें वो उनको मालूम है क्या होता है एजुकेशन के बारे में जब आप पढ़ते थे जब जो हालात थे अब जो हालात हैं वो कैसे मालूम है न हमारे जैसे अब मारने वाले उस हैं न तुम्हारे जैसे मार जाने वाले स्टूडेंट्स हैं अब ये हकीकत है और इस पर कई चीजें हम पर बैन है कि ये नहीं करना और ये नहीं करना तो वो जो इसलाह करने का जो तो पीरियड है वो बढ़ रहा है जितनी भी हो रही इसला है अब आप अगर बाप बने तो अपनी औला के लिए हालात बदले नहीं है एजुकेशन के हालात वही है और आगे से नेशनल एजुकेशन पॉलिसी में इससे हालत बिगड़